हे गाइस व्हाट्स अप एवरीबॉडी, मैं हूं आपका दोस्त सुहेल। लेके आ चुका हूं बहुत ही इंटरेस्टिंग ब्लॉग लेके। मेरे साथ है आज फानसिफ, और फानसिफ का बाइक 1 महीना हो चुका है, तो उसका बाइक की आज सर्विस है। तो सर्विस कराने जाएंगे मैं, फानसिफ और तौसीफ के लिए मैं वेट कर रहा हूं, क्योंकि हमें लगा था तौसीफ नहीं आएगा, तो तौसीफ आ रहा है। तो आगे कंटिन्यू करते हैं। तो जाते जाते आज बात करेंगे। और इधर हमारे काफ़ी लेट हो चुके हैं हम। भी आ गया 4 बजे के अंदर हमें जाने के लिए बोला है, तो अभी 3:30 बज गए, क्योंकि तौसीफ के लिए हम वेट कर रहे थे। क्योंकि हमें पहले लगा था कि तौसीफ आएगा नहीं, क्योंकि वो कॉलेज गया था। लेकिन वो भी हम निकलने के बाद तौसीफ कॉल कर रहा था कि मैं घर आ चुका हूँ, तो उसके लिए वेट कर रहे थे। सो लेट्स सी, आज किस्मत में ख़राब लग रहा है, जैम देखो। तो यहाँ पे बीच रास्ते में हमें याद आ गया, फानसिफ को लगा कि नंबर प्लेट का जो कवर है वो ख़रीद लेते हैं, क्योंकि शोरूम से जो प्राइस काफ़ी हाई रहेगा, तो बाहर से खरीदेंगे तो बार्गेनिंग करके हम कम पे ले सकेंगे। और फानसिफ का नंबर प्लेट 1 महीने बाद शोरूम से दिया जाएगा, तो हमें एक्सपेक्ट नहीं था कि इतना टाइम लग जाएगा। सो एनीवे, तो भाई सामने से है, जो भाई है वो हमारा नंबर प्लेट लगा दे रहा है। तौसीफ भी लगाया नहीं था, तो तौसीफ भी हमारे साथ लगा लेगा। नाम से नंबर लगे। लाइसेंस ना होने का फ़ायदा देखो, अंदर से घूम कर हमें जाना पड़ गया। हरामी साला, 1 महीना हो गया है बाइक ख़रीदे हुए, और ये अभी तक लाइसेंस नहीं बनाया। लाइसेंस के लिए अप्लाई भी नहीं किया, पता नहीं कब करेगा। तो चलो एनीवे, सामने शोरूम आ चुका है। यहाँ से मेन रोड से मैं वीडियो जो कंटिन्यू करूँगा नहीं, क्योंकि मेन रोड पे उतना ज़्यादा सेफ़ नहीं है यहाँ पर। तो यहाँ पर मैं वीडियो आगे कंटिन्यू नहीं करूँगा। यहाँ पे शोरूम पे तो आ गए हैं, अब अंदर जाएंगे। और चलो अंदर जाते हैं और बाकी लोग आगे करते हैं। तो अंदर जितना पेपर वर्क का काम था वो तो हो गया। तो फानसिफ का नंबर प्लेट लग चुका है, यहाँ पे वाइट वाला R15 है, और नंबर प्लेट का कवर भी अब लगाने जाना है हमें। रोड खाली है तो थोड़ा सा खींचना होता है। चलो यहाँ से हम अंदर चले जाएंगे। ये आगे कॉलेज रोड, यार यहाँ से हम उड़ाएंगे गाड़ी। चलो वाइपर डाउन कर लेता हूँ। नंबर प्लेट लगी थी, गाड़ी चला बहुत तेज, रास्ता बाप। रिएक्शन देखो गाइस, रिएक्शन। तो कुछ ऐसा रहा का ब्लॉग, तो ज़्यादा बड़ा नहीं करेंगे, छोटा सा ब्लॉग रहता है। एडिट करके तो कोशिश करूँगा ये छोटा सा ब्लॉग हो। तो जैसा एक्सपीरियंस हुआ वही आपसे शेयर किया। अंदर तो वीडियो करने दिया नहीं, ब्लॉग करने दिया नहीं, वरना मैं अंदर भी ब्लॉग कर देता, फिटिंग जितना भी था। तो अगर मेरे ब्लॉग को आज पसंद आया तो ज़रूर से लाइक से सब्सक्राइब कर देना, और ऐसे ही ब्लॉग को देखने के लिए
मेरे साथ बने रहिएगा। सो टिल देन टाटा बाय बाय एंड स्टे ट्यून्ड विद मी।